کوشر خبر نامے چھ زہول لولاوی تنس خدمت مز حاضر تو پیش خبرن تفصیل شروعات بج تو اہم خبر سے جنوبی کشیر کلگام پہ وکنچ بڑ تو اہم خبر مترگامس مز ملٹنٹن تو سکیورٹی فورسز درمیان جڑپ وکنس کلگامس مز جاری تو جڑپی مز ونک تام اخ فوجی اہلکار ہلاک سپود گولین ہند تبادل ون تنوائیو طرف جاری تہوان جنوبی کشیر کلگام موٹرگام علاقس من آز دوپہر پتہ سکیورٹی فورسز تو ملٹنٹن درمیان جڑپ شروع سپز مز تو ات جڑپی من ونک تام اخ فوجی اہلکار زخمی سپود تاہم یتوئی س زخمی حالت من ہسپتال نین آ تک سہ زخمن ہز دگ نوترن کن فوت سپود جنوبی کشیر کلگام موٹرگام علاقس من دوپہر پتہ یہ سکیورٹی فورسز تو ملٹنٹن درمیان جڑپ شروع سپز مز یت مز ابتدائی خبروں مطابق اخ فوجی اہلکار زخمی سپود تاہم سہ ہسپتال من زخمن ہز دگ نوترن کن فوت سپود یہ سکیورٹی فورس مزید اہلکار علاقس من تعینات کرنا آمت تو آخری اطلاع واتنس تام دنوائیو طرف گولین ہند تبادلہ جاری یل زن داخلی تو خارجی وت بند تھونا آمت یہ جڑپ سپز علاقس مز تمہ شروع یل ملٹنٹ موجود گیا وال سکیورٹی فورس اخ خاص اطلاع موصول سپز یم پت سکیورٹی فورسن پور علاق گیرس مز نیو تو یہ پت تہند رابطہ ملٹنٹن ست سپود تت دنوائیو طرف گولین ہند تبادل سپودمت گولین ہندس ات تبادلس مز اخ فوجی اہلکار زخمی سپودمت تاہم یدوئی سہ پت زخمی حالت مز ہسپتال نین آو تک سہ زخمن ہز دگ نوترن کن فوت سپودمت یپ آخری اطلاع واتنس تام علاقس مز گولین ہند تبادل جاری ات پہ کرو مزید کت پہ کت بات سن نمائندہ ونس کلگام پہ براہ راست اس سے جڑے مت عبدالحمید خبر نامس مجھ تہ خیر مقدم تو کیا ونس انکاؤنٹر حوال تازہ تفصیل اگر ونکنچ کت کرو ونکن دنوئی طرف گولین ہند تبادل دنوئی طرف بند یہ زن موٹر گیمس فوجس طور یہ نیشن ہند گروپ اندر کن گراو کر فوج کس یار کے پولیس طرف کر گراو تم پہ کاروائی مز گی گوس آرمی ولس لگو فائر اس زن ضلع پہ لوگ ہسپتال آو نن یت من نو ترت سپد مگر تم پہ ونکس موٹر گن علاوہ پور پہ گسک وت پور پہ بند مزید فوجدار یور بلان ڈرون کی باقی ماڈر ہتھیار تمو سی جنگس میں تویشی کاروائی چلان ان کی وقت وقت پہ گول تباد گھن مگر ان کی پور پہ نن کی لیٹن اندر کن تھا ونکن لیٹن تو یہ اندر کن عبدالحمید اس یہ علاقہ ات بارس مز ون یہ جنگلی علاقہ یا یہ آبادی وول علاقہ اند پک ات رہائشی مکان تیس یہ ونس یہ جڑپ سپز مز شروع یم زن ملٹنٹ تم کن گرس مز چھپت یا کن جنگلس مز چھپت اس زن یہ علاقہ موٹر گروپ کلگام پہ تقریباً نون کلو میٹر ہند دوری پہ اس زن پور پہ رہائشی علاقہ یہ زن گروین بسان یہ اکس اند کن اس زن مکان سوچن وت تب اند مکان تک تین تمو سپورٹی فورس پہ گولی چلائے ونکس اگر وچو یہ باغات کارا یا گاس یا کل ات گنرس مز آرمی ہن یہ تلاشی کاروائی جاری تھو یہ چیلنجس وقف وقف وچو وقت پہ وقت پانچ منٹ بعد دہ منٹ بعد یا اڑ گھنٹہ بعد کن گولی آواز ونکس باسان ملٹنٹ اندر کن ونکس فوج پور پہ ڈٹ زن وت علاقہ لک صبح پنس کامہ کابل لوت مگر تم پہ دن بجے ہوں تقریباً گراو گو لک ون موٹر گام نبر زن لک تمہن گھر من نبر نیبر پوش کی اجازت فوجن کور گڑے اعلان اس زن گرس من سب پنس گرس من اس زن عام لکن کھانا نقصان واتہ اس زن موٹر گوم پور پہ رہتی علاقہ ونکس مز مزے گولی آواز بوزن عبدالحمید یت کن تھی ون یہ اخ رہائشی علاقہ تو یہ ملٹنٹ ونس تو کیا ونک تام معلوم سپودمت زیادہ ملٹنٹ ہکن یہ شک کرنے تام گروپ آف ترین ملٹنٹ ہوتی موٹر گیمس منس ونکس سرگرم ان پہ ونکس یہ تلاشی ہند جاری
مزید فوج آو اننہ یا مزید گاڑے اننہ لائٹ اسٹائل اننہ چاہیے کہ انکاؤنٹر ہے کہ اپنے سے وقت دوارہ لگت دوسری پور پر فوج خود یا چیلنج جس دن ہم ملٹنٹ بازیاب کرنے خاطر ونکن سے فوج جن دیکھ پور پر چھ پرس کی سائیڈ مات بند یا لوکل چھ نیوز پنیو گرمن نبر چلو عبدالحمید شکریہ تہند تفصیلات فراہم کرنے باپت تھی رجو ات خبر پہ نظر تھو تھی پن تہ نش نمو بیس بلٹن مز بی تفصیل تم سی نمائندہ یم کلگام پہ تفصیل فراہم کران تہن ون موٹر گام کلگمس من سپز یہ جڑپ آز دوپہر پت شروع ملٹنٹن تو سکیورٹی فورس درمیان تو یت پت سکیورٹی فورس طرف پور علاقہ گیرس مز نینا تو یت پت تہ رابطہ ملٹنٹن ست سپود دنویو طرف سپود گولن ہند تبادلہ شروع ابتدائی خبر مطابق ات جڑپہ مز ونک تام اخ فوجی اہلکار زخمی سپودمت تاہم سہ پت زخمن ہز دگ نوترن کن ہسپتالس مز فوت سپودمت یپر علاقس مز ون تہ بڑس پیمانس پہ یہ جڑپ جاری خبر نامس مز پکو بروہ کن جمس مز بھارتیہ جنتا پارٹی ہند دون دون ہند اجلاس جاری یم اسدار وکنس قومی صدر جے پی نڈا کران جے پی نڈا آز دوپہر پت جم وت مت یہ تمن پارٹی لیڈر طرف شاندار استقبال کرنا آو تم پت کور تمو گوڈ شیاما پرساد مکھرجی خراج عقیدت پیش جے پی نڈا وکنس مشتری والا جمس مز اسٹیٹ ایگزیکٹو اجلاس صدارت کران یت مز مرکزی وزیر جی کشن ریڈی یم جموں کشیر اسمبلی انچارج تہ بنانا آمت جموں کشیر بی جے پی انچارج ترون چوب یو ٹی صدر رویندر رینا مرکزی وزیر مملکت ڈاکٹر جتندر سنگھ جگل کشور شرما تو باقی ذمہ دار تہ ات اجلاس مز موجود اجلاس مز یوتھ اسمبلی انتخابات حوالہ حکمت عملی پہ کات بات کرنے یی تتین باقی معاملات پہ حکمت عملی تیار کرنے جے پی نڈان ات موقع پہ تقریب خطاب کران ووت وزیر اعظم مودی سن سربراہی مز ملک ترقی ہن وت پہ گامزن تمو ون بی جے پی پارٹی طرف آئی واریا تم سکیم چلانے یم ست عام لکن واریا فائدہ ہوا یپر بھارتیہ جنتا پارٹی ہند جموں کشیر انچارج ترون چوک سند طرف ون آمت بی جے پی جموں کشیر مز اسمبلی الیکشن خاطر بی جے پی پور پہ تیار تمو ون جموں کشیر ہندو لوکو روایتی سیاست دان نکر مت اس اخ مثبت قدم جیسا کہ پارٹی کے راشٹریہ ادھیکش
जम्मू कश्मीर की कार्यसमिति को आशीर्वाद देंगे और जम्मू कश्मीर की कार्यसमिति में मार्गदर्शन करेंगे, ये बहुत बड़ी बात है। और जम्मू कश्मीर ने 2 सीटें लड़ी, दोनों जीती, और जम्मू कश्मीर के अंदर ये अब्दुल्ला परिवार और मुफ्ती परिवार पूरी तरह चुनाव हारा है। ये भी एक संकेत है कि अब देश को कमजोर करने वाली विचारधाराएं नहीं चलेंगी। तैयारियां कैसी हैं चुनाव? बहुत बढ़िया। मेंबर पार्लियामेंट आगर रोहल्ला महदी सिंह तरफ आवाज श्रीनगर के शे आबदी इलाकों हूं दौर कर यह दौरान तमो मुहरम हवाल इंतजाम जायजे हेत तमो अत मौकस पे नाराजगी बा वन इंतजाम मुहरम हवाल आसन ग कर आम कमो इंतजाम पे रख कालान वो इंतजामिया तरफ यम दाव कर जमीनी हालात अत बरकस वन तमो मुहरम जुलूस अ मजहबी मामल अत पे गयासत कर मुहर्रम में एज एक्सपेक्टेड इस एडमिनिस्ट्रेशन से जो एक्सपेक्टेशन थी मेरी वही हुआ कि जो अरेंजमेंट्स होने चाहिए थे, जो प्रायोरिटी मिलनी चाहिए थी वो नहीं मिली है। चाहे पानी के हवाले से, बिजली के हवाले से, सड़कों के हवाले से, ड्रेनेज की सफाई के हवाले से, और यहाँ पे जहाँ पे भी मैं गया लोगों ने शिकायत की कि कोई अरेंजमेंट्स अभी हुए नहीं, और यही एक्सपेक्टेशन थी। उम्मीद है कि शायद अभी भी सुने समझे, कम से कम जो ड्रेनेज है, सैनिटेशन का काम करें सड़कों पे, जहाँ पे न सिर्फ मरम्मत की ज़रूरत है, रीलेइंग की ज़रूरत है, वो रीले करें, वहाँ पे मैग्नमाइजेशन का काम जल्द से जल्द हो, पानी फराहम करें जितना जल्दी मुमकिन हो सके, जितना जल्दी मुमकिन हो सके पानी को फराहम करें, ज़्यादा से ज़्यादा फराहम करें। मुहर्रम कल से परसों से शुरू होने वाला है, ज़्यादातर चीज़ें तो ये कर नहीं पाएंगे, मगर जितनी भी चीज़ें अर्जेंटली हो सकती है। देखिए, मेरी हमेशा से यही बात रही है, ये बेसिक फैसिलिटीज़ है, ये सिर्फ मुहर्रम के हवाले से नहीं होनी चाहिए। मुहर्रम में ऐसी कोई चीज़ कोई नहीं मांगता है कि जो स्पेशल हो मुहर्रम के लिए। पानी मांगता है जो हमेशा होना चाहिए, आम हालात में भी होना चाहिए। बिजली मांगते हैं, आम हालात में भी होनी चाहिए। सैनिटेशन मांगते हैं, आम हालात में भी होने चाहिए। सड़कें मांगते हैं, आम हालात में भी होने चाहिए। तो अगर इस एडमिनिस्ट्रेशन को अभी तक इसकी इम्पोर्टेंस का अंदाज़ा नहीं हुआ कि ये बेसिक फैसिलिटीज़ अभी तक प्रोवाइड की गई होनी चाहिए थी, तो मुहर्रम के हवाले से इतनी अर्जेंटली वो कहाँ पे करेंगे। और फिर भी इन लोगों ने जो जिम्मेदारी दी है, आपके ज़रिए से ये बात पहुँचाऊँगा और कम से कम सेंसिटिव हो जाए और जल्द से जल्द इन चीज़ों पे काम शुरू करें। सर, 8 मुहर्रम को सबसे बड़ी मजलिस श्रीनगर में गुजरती है, तो पिछले साल उसको इजाज़त दी गई, इस बार क्या कुछ आप वो आप एल जी एडमिनिस्ट्रेशन से बात कीजिए, उनका क्या है उस बारे में आई एम नॉट इन्वॉल्व। मैं ऐसी कोई भी चीज़ जिसे मोदी और अमित शाह कह के बेचे कि ये नॉर्मल सी की एक अलामत है, मैं उस किसी भी चीज़ के हक में नहीं, इमाम से भी उस चीज़ के हक में नहीं होगा कि उनका जुलूस इस चीज़ के लिए इस्तेमाल किया जाए कि यहाँ पे जब लोगों को दबाया जा रहा है, उनके हुकूक के साथ खिलवाड़ किया जा रहा है और इमाम हुसैन के जुलूस को बेचा जाए। मीरवाइज कश्मीर डॉक्टर उमर फारूक सिंह तरफ आवाज श्रीनगर ईदगाह इलाकों दौर करने यह दौरान तमो आतजदगी मुतासरन मुलाकात कौर अत मौकस पे तमो नार वारदात पे अफसूस इजहार कौर तमो लूकन अपील कर तम ग वक्त मं अस मदद करें तमो वो नारस पे कबू प्रावन खतर से जरूरी जदीद तरीकार ये अमल मं अन नार वारदात पे जल्द कबू प्रावन ये अल्लाह ताला की तरफ से आजमाइश है। मैं समझता हूँ कि बोरी कदल के सानने के बाद एक और सानिया यहाँ पे हुआ है, तो कहीं ना कहीं हम समझते हैं कि इंसानी कोताही का भी एक अमल दखल है, हमें ज़्यादा मोहतात रहना है। और ख़ासकर जो मसाजिद हैं, जो घरेलू लोग इसमें रहते हैं, उनको एहतियात करना है। ख़ासकर शॉर्ट सर्किट का मामला है, गैस लीकेज का मामला है। इस वक्त हमने भी अपील की है सबसे कि खासकर यहाँ मसाजिद हैं और जो दीनी जो हमारी एस्टेब्लिशमेंट्स हैं वो सब रिव्यू करें थोड़ा हालात को, फायर रिव्यू होना चाहिए, सेफ्टी प्रिकॉशंस लिए जाने चाहिए। अब ये है कि अब इसमें अब इंसान अब जितना भी करे ये तो एक हादसा ही है, अब हादसा जब होता है तो आप इसको रोक नहीं सकते, लेकिन कोशिश कर सकते हैं कि थोड़ा सा हम इसको एहतियाती तदाबीर जो है वो हम करें। तो बहुत अफसोस हुआ देख कर के मस्जिद पाक तो मुकम्मल तौर पर यहाँ पे शहीद हो चुकी है, खाकसर हो चुकी है, और 2-3 मकान भी यहाँ पे जो है वो बिल्कुल ख़त्म हो गए हैं। अब इसमें हम सबको इंशाल्लाह हिम्मत करनी है, करेंगे सब इसमें क्या कर सकते हैं। मैं समझता हूँ कि इंशाल्लाह जो मोहल्ला कमेटी है, जो मस्जिद कमेटी है, जो फायर इमरजेंसी का अमला है यहाँ पर कई सारे हैं, लेकिन वहाँ पर
उनमें कोई एम्प्लॉयज नहीं है। वो ये शिकायत पिछली बार भी हमें महसूस हुई कि अगर अमला है, कहीं पानी की किल्लत है, कहीं फायर हाइड्रेंट्स काम नहीं कर रहे हैं, कहीं पे जो एसेंशियल सर्विसेज हैं उनके आने में थोड़ा सा फुकदान है, उनके वो लेट आए, तो अब इसमें ये चीजें आई थिंक हुकूमत को कम से कम ये देखनी चाहिए। दाशीगाम श्रीनगर आवाज वाइल्ड लाइफ कैजुअल लेबर एसोसिएशन तरफ इंतजाम खिलाफ एहतजाज मुजहर करना एजाज में शामिल मुलाजमों तरफ वन आमुत जम पे कहो दहो पे हड़ताल पे तम तिंद मुतालबात पूर कर मुश्किल मन आमित तमोल मुतलक महकमक जिमदारन अपील कर तिज मुस्तकली तो तिंद तनख्वाह वागुजार कर सवाल गंजीद कदम तुल यु तिंद बुत मुश्किल दूर सपदन फोर्थ पे कमीशन, फिफ्थ पे कमीशन, सिक्स्थ पे कमीशन हमने लागू कराया, सेवन्थ पे कमीशन लागू कराया और 1994 के बाद से पहले 70,000 डेली वेजर रेगुलाइजेशन किया और हम दो तीन दिन पहले चीफ सेक्रेटरी साहब को भी मिले हैं। हमने सबसे मेन मुद्दा है जम्मू कश्मीर के अंदर जो ये आर्जी मुलाजम जो पिछले 20 और 30 साल से चक्की में पीसा चाह रहा है, हम कहते हैं जम्मू कश्मीर के अंदर एक ठोस पॉलिसी बनाई जाए, जिस तरह 1994 में एक पॉलिसी बनी थी इनकी रेगुलाइजेशन करने, और ख़ास करके मैं वर्ल्ड ड्राइव की बात करूँ, ये भी 15-20 साल से काम कर रहे हैं लेकिन जब भी यहाँ से इंफॉर्मेशन जाती है गवर्नमेंट को वो गलत इन्फॉर्मेशन जाती है। ये कैजुअल लेबर जब इंफॉर्मेशन से जाती है कैजुअल लेबल ओब्लिक नीड बेसिस सीजनल लेबल, मुझे ये बताओ सीजनल लेबल और कैजुअल लेबल उसका नीड बेसिस का मतलब होता है फॉर ए पीरियड ऑफ 6 मंथ उनको निकालना और उसके बाद टर्मिनेट करना। ये तो 15-20 साल से काम कर रहे हैं, चाहे साल में इनको 3 बार सैलरी करती है मिलती है लेकिन काम बात है। मैं वाइल्ड लाइफ कैजुअल लेबर एसोसिएशन का वाइस प्रेसिडेंट हूँ। ये 20 जून से हमने ये स्ट्राइक काल दी थी और प्लस प्रोटेस्ट काम चौरा रहा हूँ। कोई भी किसी भी डिवीजन में कश्मीर प्रोविंस में कोई ड्यूटी पर नहीं जाता है क्योंकि इन्होंने एक सिक्किम में हमें जानबूझ के समेट लिया जिसका नाम है कंपा सिक्किम, जबकि हम चाहते हैं कि आउटसोर्स 364 नान प्लान के तहत हमें तनख्वाह मिले। तो जब भी ऊपर से कोई इंफॉर्मेशन आती है चीफ वाइल्ड लाइफ वार्डन इंफॉर्मेशन वाइल्ड लाइफ वार्डन को करती है, तो वाइल्ड लाइफ वार्डन हमें ये सीजनल ओब्लिक कैजुअल ओब्लिक नीड बेस लिखते हैं। हम ये चाहते हैं कि अगर हमें 20 साल हो गए डिपार्टमेंट में काम करते हुए, मैन एनिमल कन्फ्लिक्ट का मसला होता है, चाहे जंगलों में आग लग जाता है, कोई भी काम जो होता है वो कैजुअल लेबर करता है, जबकि डिपार्टमेंट में मैन पावर की बहुत कमी है, यही कैजुअल लेबर फ्रंट लाइन पर काम करते हैं। मगर बदकिस्मती की वजह से हमारे वाइल्ड लाइफ वार्डन साहब ये बोलते हैं कि नहीं, मैं नहीं लिखूंगा कैजुअल लेबर, मैं सीजनल इसमें लिखूंगा। मगर ये तो हमारे शुमाली कशीर गुंडगोश कुपवारस मे नारकिस अकिस वारदात मं दुपुर मकान खाकस्तर सपूदमुत वन रात के सपूद यह नार एक मकान मं जहर यम वशनी दुपुर मकान पनस जदस मज न्यू वाक पत दो मकामी लुको पुलिस तो फायर एमरजेंसी अहलकारों तरफ नार झवरान कोशिश कर आए तथा अत नार किस वारदात मज कहिया सामान सूरस मज तब्दील सपूदमुत मुतासरीनों से मवाल दुख बावान वोमुत जिंद सारी कमाई सपज खाकस्तर तो तमो से मवाल साहिब सरवत तो इंतजामस अपील करम तिमन गज भरपूर इमदाद कर तिंद दह गुजार सपदन मुश्किल। जी मेरा नाम जहांगीर अहमद खान है, मैं गुंडगोशी का रहने वाला हूँ। रात के 11:30 बजे लगभग आग नमोदार हुई, देखते ही देखते 5 मिनट में पूरा मकान जल गया। हमने कुछ भी नहीं निकाला, हमारे पास 3 लाख कैश था ऊपर, वो भी नहीं निकला, सब कुछ खाकिसर हुआ। खाली हमने बच्चे निकाले बाहर और रात को हम यहाँ बाहर सोए, हमारे पास कुछ नहीं है, हमारे पास कुछ नहीं बचा। क्या चाहते हैं आप? अब हम यही चाहते हैं कि हमें भरपूर मदद की जाए ताकि हम भी अपना आशियाना बना सकें। नमाज पढ़ गए तो 11 बजे जैसे हम सोने लगे, बस थोड़ा सा टास हुआ, हमने सोचा ये मामूली है, हम नीचे मंजिल में सोए थे, तो फिर जैसे ऊपर टास हुआ तो हमने सोचा ये कोई ऐसी कोई जानवर होगा कुछ छोटा मोटा, तो ये बस 5 मिनट नहीं निकले सर, ऊपर से बस आग पूरे को लपेटी गई, फिर
फिर छोटे बच्चे हमने बड़ी मुश्किल से, मेरे को पता ही नहीं है, हमें गांव वालों ने आकर बच्चे निकाले, फिर हमें कोई पता नहीं है सर क्या हुआ पूरा। हाँ हाँ, पुलिस भी आई थी और आर्मी वाले भी आए थे, उनका बहुत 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 शुक्रगुजार है कि उन्होंने बड़ी इसको आग को बुझाने की कोशिश की सर। और भी मकान क्या चाहते हैं आप लोग? हम यही चाहते हैं कि हम हाथ जोड़ के बोलते हैं कि हम इस वेले बिल्कुल नंगे आसमान के नीचे पड़े, खुदा की तरफ देख कर तो हमारी कुछ थोड़ी मदद करें, और क्या कर सकते हैं। शुक्रिया इन लोगों का जो यहाँ इनके गुमांडी हमसाए हैं, इन्होंने देखी आग और इन्होंने जगाया इनको, असल में इन्होंने जगाया इनको, आके ये नीचे सोए हुए थे कि ऊपर आग लगी हुई है। तो ये देखो, ये जमीन के कागज हैं इनके, इनके डॉक्यूमेंट्स हैं, कुछ भी नहीं निकला, चावल है सब। ये सालाना अमरनाथ यात्रा से आज मुअत्तल करने आमज भगवती नगर जम पे दो आज नयम कफिल कशीर को रवान सपूद, तमाम खराब मौसम कन छन बाल तल तो नुनवन बेस कैंप पे यात्रियन ब्रोह पकन इजाजत दिन आमुत। यपर से पत्म शन दौन अंदर डोड लश यात्रियों पवित्र गुफा हंद दर्शन मुकम्मल करमित, तो तमो से जम्मू कश्मीर इंतजामिया तरफ करना आम इंतजाम पे जम्मू कश्मीर इंतजामियों शुक्रिया अदा कर्मुत। कलकत्ता से आए हैं, कैसा लग रहा है, कितनी खुशी हो रही है बाबा बर्फानी के दर्शन? अच्छा लग रहा है, बहुत अच्छा लग रहा है। अब पहली बार गया था, इस बार भी जा रहा हूँ। हम लोग, हम एक ग्रुप है वो उसमें जा रहा है। कितने ग्रुप के लोग आए हैं? हम 10 आदमी का है। 10 आदमी का पहली यात्रा है? नहीं नहीं, दूसरी यात्रा। तो क्या व्यवस्था में कितना सुधार देखते हैं आप? अभी तो वहाँ पर जाकर बताना पड़ेगा ना क्या सुधार हुआ है। तब सुना है रोड वाइड हुआ है थोड़ा सा, ऐसे सुना है मगर अभी तक नहीं देखा। आप कहाँ से हैं सर? मैं श्रावस्ती से हूँ। कैसा लग रहा है बाबा बर्फानी के दर्शन के? बहुत अच्छा लग रहा है हम लोगों को, हम तो पहली बार आए हैं। हाँ जी, यहाँ पे सुरक्षा व्यवस्था कैसी रही? बहुत अच्छी लग रही है, बहुत अच्छी। हाँ बहुत अच्छी लग रही है ना। हाँ हम लोग 10 लोग हैं। आप कहाँ से हैं सर? धौलपुर से आए। कैसा लग रहा है? बहुत अच्छा लगा है जी। क्या कुछ कहना चाहेंगे? बस बहुत अच्छा है, कुछ नहीं। तो नाज़रीन कोशिश खबर नाम होती है, इतना सयान दियो इजाज़त, खुदा इस हवाले।